दोस्तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे प्राणी के बारे में जो नाकि इंशानुकी बाचा समझ सकता है लेकिन वो बोल भी सकता है और जानवरी की चीडियागर में लोगों को अपनी सुन्दरता से आकरशित करता है तो दोस्तो आज हम जानेंगे पैरोड के बारे में पैरोट जो ज़्याद तरTROPICAL औ-SUB-TROPICAL RIGIONS के आपर पाय जाते हैं और पूरे दुनिया में पैरोट ज़्याद तर Scott America और Australia में पाय जाते हैं पूरे दुनिया में 372 प्रकार के पैरोट की प्रजाती पाय जاتी हैं पैरोट ज़्याद तर Warm Climates में रहते हैं लेकिन कुछ प्रजाती ऐसी है जो cold climate में रेती हैं पैरोट एक सर्वाहारी प्राणी है जो जादतर nuts, flowers, fruits, seeds और insects को consume करते हैं पैरोट का शिकार जादतर hawks, owls, eagles, latsnake और python करते हैं पैरोट की groups को phlox कहते हैं जिनकी group में 20 से 30 पैरोट होते हैं पैरोट की कुछ प्रजाती ऐसी है जो इंशानों की भाषा बोल सकती है और पैरोट को पुरी दुनिया में smartest bird माना गया है और उनमें से African gay पैरोट जिसी दुनिया का सबसे smartest bird माना गया है female पैरोट जिसका pregnancy period 28 दिन का होता है और ठिक 28 दिन के बाद वो दो से आठ अंडे देती है और ठिक 18 दिन के बाद उन अंडों में से बच्चे भाराते है पहले एक से दो हफ़ते वो बच्चे अंदे रहते हैं और ठिक तीसर हफ़ते के बाद उन बच्चों को पंक आना चालू हो जाते हैं उन बच्चों को मैच्चॉर होने के लिए तक्रीबन चार साल लगते हैं पैरोट की साइज और वेट निर्बर करती है पैरोट की प्रजाती के उपर जैसे की दुनिया का सबसे हैविएस्ट पैरोट काकापो है जिसका वेट चार किलोग्राम है और दुनिया का सबसे छोटा पैरोट बफ फेस्ट पीजमी पैरोट है इसके लंबाई 8 सेंटिमीटर और वेट 10 ग्राम हर पैरोट का जीवन काल भी अलग है जैसे कि दुनिया का सबसे लंबा जीने वाला पैरोट काकापो है जो तक्रिबन 90 साल तक जी सकता है और हैसीट पैरोट जो तक्रिबन 50 साल तक जी सकता है दोस्तो इस वीडियो को समय देने के लिए धन्यवाद अगर आप इसी तरह से एनिमल्स के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सबस्राइब कर लीजे जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके क्योंकि हम इसी तरह से एनिमल्स के बारे में जानकारी देते रहते हैं और यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिक्के बताए और यह वीडियो आपको की नोटिफिकेशन आपको सबस्क्राइब कर देए